हेलो दोस्तों, वेलकम टू टेक्निकल कोस्टर यूट्यूब चैनल। दिस इज़ योर होस्ट मांतु बोस। दोस्तों, आज एक अच्छा टीवी के बारे में बोलने वाला हूँ एंड साउंड टेस्ट करने वाला हूँ। आपको पता चलेगा ये जो टीवी है ये आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। आगे जो बिग बिलियन डे होने वाला है फ्लिपकार्ट में एंड इंडियन फेस्टिवल अमेजोन में होने वाला है, तो वहाँ पर आपको ऑफ़र प्राइस में बहुत अच्छी प्राइस में मिल जाएगा। एंड आप चाहें तो ये जो वीडियो है, वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिंक से ख़रीद सकते हैं, ऑफ़र प्राइस में आपको मिल जाएगा। दोस्तों, पहले तो आप देख सकते हैं ये जो स्क्रीन है ये 55 इंच का स्क्रीन है, बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। यहाँ पर शायद थोड़ा सा फेड दिखाई दे रहा है क्योंकि यहाँ पर एक ट्रांसपेरेंट थिन प्लास्टिक प्रोटेक्टर लगाया गया है। जो सैंड पार्टिकल्स यहाँ पर गिरता है, स्क्रीन थोड़ा सा ख़राब हो जाता है, तो इसीलिए मैं ये अलग से ख़रीद के लगाया। ये भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, आप चाहें तो ख़रीद सकते हैं। यहाँ पर जो बार लगाया गया साउंड बार, ये 102 वाट का है। JBL स्पीकर है, ये यहाँ पर लिखा है ट्यून्ड बाय JBL। एंड दोस्तों, ये ब्रांड जो है, टीवी का ब्रांड है, ये हाइसेंस कंपनी की तरफ से है, बहुत बढ़िया ब्रांड है। एंड ये मॉडल नंबर है A7H, मतलब टॉर्नेडो 2.0। एंड दोस्तों, यहाँ पर कुछ फीचर्स मैं बोल देता हूँ। स्क्रीन टोटल 55 इंच का है एंड डॉल्बी एटमॉस, डॉल्बी विजन सपोर्टेड है। यहाँ पर 4K एंड HDR10+ भी सपोर्टेड है। उसके बाद दोस्तों, ये डायरेक्ट फुल एरे मैकेनिज्म में आता है। एंड दोस्तों, वॉइस कमांड भी है यहाँ पर। मैं पहले आपको वॉइस कमांड सिस्टम दिखाता हूँ। एक गाना प्ले करो। टेक्निकल कोस्टर यूट्यूब चैनल। Okay, here are some videos. सो दोस्तों, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है मेरा चैनल है, तो मैं ओपन कर लेता हूँ। तो उसके बाद कुछ भी एक वीडियो प्ले कर देता हूँ। यहाँ पर ये जो है ये मैं प्ले कर देता हूँ, आप साउंड चेक कीजिए। अभी साउंड 10 पे है, ठीक है। अभी साउंड 10 पे सेट किया गया है। हेलो दोस्तों, वेलकम टू टेक्निकल कोस्टर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इससे पहले भी एक वीडियो लेके आया था जो डेली लाइफ में बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट है। कान में कुछ भी इंसेक्ट्स वगैरह और बहुत टाइम ऐसा होता है, ईयर वैक्स बहुत ज़्यादा जमता है, तो कान में कुछ भी दिक्कत आ सकता है। ईयर ड्राम में क्या बोला तूने? गजब बेइज्जती है। ईयर ड्राम में कुछ भी प्रॉब्लम आ सकता है, तो कैसे आप इंस्टेंटली देखोगे एंड स्टेप लोगे, क्योंकि हर बार और हर टाइम डॉक्टर तो अवेलेबल नहीं रहता है। अच्छा, हमको सिखा दिया है। तो दोस्तों, 80% साउंड है दोस्तों। अभी मैं थोड़ा सा डिक्रीज कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा साउंड हो गया। आप देख सकते हैं। एंड दोस्तों, वो प्रोडक्ट पोर्ट्रोनिक्स का वायरलेस ऑटोस्कोप था, जिसके ज़रिए आप ईयर के अंदर, मतलब ईयर ड्रम चेक कर सकते हैं, ईयर वैक्स रिमूव कर सकते हैं। अभी 50 में साउंड दिया दोस्तों। अभी कुछ म्यूजिक लगा लेता हूँ, उसके बाद आपको ठीक से पता चलेगा साउंड क्वालिटी कैसा है। NCS कॉपीराइट फ्री म्यूजिक। ओके, ये रहे कुछ वीडियो। सो दोस्तों, यहाँ पर कुछ कॉपीराइट फ्री म्यूज़िक है NCS के द्वारा जो है। मैं एक ओपन कर लेता हूँ।
दोस्तों, साउंड तो बहुत अच्छा है। साउंड 50 पे है दोस्तों, 50। अभी एक बॉलीवुड सॉन्ग प्ले कर लेता हूँ। प्ले बॉलीवुड म्यूज़िक। Sure, check out this Bollywood music station on YouTube. होश वालों को खबर खुदी क्या चीज है, इश्क की जिंदगी क्या चीज है। टेक्निकल कोस्टर। Got it. Here are some videos. सो दोस्तों, आपने साउंड टेस्ट देखा एंड आपको पता चल गया साउंड बहुत ही क्लियर है एंड एक्चुअली JBL ट्यून किया है तो कोई क्वेश्चन मार्क नहीं होगा। अलग से एक साउंड बार लगा के मतलब स्पेस का इशू होता है एंड दोस्तों अलग से परचेज़ करेंगे तो बहुत 10,000 और 7,000 के आसपास तो जाएगा। इससे कम अगर लेंगे तो क्वालिटी अच्छा नहीं रहेगा। एंड दोस्तों टीवी के साथ आपको मिल रहा है ये टीवी बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। डिस्क्रिप्शन लिंक में क्लिक करके आप ज़रूर परचेज़ कर लेना। बिग बिलियन डे में आपको अच्छा ऑफ़र मिल जाएगा एंड मैं सजेस्ट करूँगा आप अमेज़ॉन से लीजिए, ठीक है। अमेज़ॉन में रिटर्न पॉलिसी बहुत ही अच्छा होता है दोस्तों। साउंड टेस्ट आपने देखा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल का कुछ भला हो जाएगा। सो दोस्तों आज इतना ही रहने देता हूँ, आपके साथ फिर मुलाकात होगा नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन एवरीवन टेक केयर, स्टे ब्लेस्ड, जय हिंद दोस्तों।